हाँ ये जरा जल्दी खुल जाता है। इसमें ज्ञान होता है ये वाला। साहिवाल बड़ा काम है। अच्छा हाथ तो चाहिए काट ले जैन हूँ काट ले तो इंसान सही काट ले सारा जैन काम सही ते जगह खोल ले। अच्छा ताई गन पे है इसी में ट्रेन टोटे टोटे पे एक खोल ले पहले वो जगह बस पर ना ज़्यादा ये है हूँ ऐसा सही साफ पर फेसिंग
हाँ ना साजी स्लो मो बन रही तो कोई ना फिर जा गया पहले एडिटर खोल के ताब करना ਤੁਹਾਡੇ को लाने की लोड़ ही नहीं। चलो जी अच्छी गल है। और जी साजी नहीं निके करना था फैसिलिटी ना जरूर किसी इतनी ज़्यादा लाई है, बहुत ज़्यादा ये चीज़ ना किसी बहुत ज़्यादा लाई है। थोड़ा टाइम तक चल रहा नहीं हो गई साहब, ऐसा मार देना इंसान ही कपड़ा मार दे। कोई नहीं, पानी ज़रा सुखा रहे हैं अभी। नालियां देखिया ने कितनी अगू क्लोज हुई हैं ये हूँ असी जरा अपने तरीके नाल जरा सैटिंग करनी पैंदी है, खोलने पैंदे जरा मूँह से। एल्फी भी दे, मैं सिलिकॉन भी दे दे। क्या लोड़ना है, क्या लोड़ना है? ओ पीछे पे ये बोतल दे पीछे उत्ते उत्ते इधर, हाँ इतनी ये जी एल्फी है ना जी, ये जरा सीट ही बैंड देनी है। छोटा ठीक आए जी निशाने थे बस। पकड़ छोड़ दे छोड़ दे छोड़।
इत्थे पा दे तू बस। बस ठीक है। आओ जी खैर है जी। दे रहे मैं तो मैं सामने आ गया था ठीक। ये रेडिएटर ऐसा ना जी चाइना का तां ये ज़्यादा ला रहे हैं वरना बारीक जी लानी पैंदी। प्लास तसल्ली साइड है ना परली साइड है 5925 दबा के रखी साहब। सख्त है उसका जोर नहीं लगता ना जी इस वास्ते ज़रा और पाकिस्तान इस्तेमाल किया है। पहले लीकिंग के निशान है असल ना जी ये हुण खत्म हो जाए सर ये धोती नहीं है ना टैंकी असा जल्दी जो इस वास्ते कि मैं क्या तुहानू पका दिए तो फिर कुर्सी पीछे कर लो पहले जिहड़ा इस माल मटीरियल अंदर लाया ना जी ये बाहर नहीं गन निकलिया ना साढ़े को जिस तरह ये नहीं बाहर थप्पया समझ गए हो ना यह चीज़। उसके पास रेडी लगा रेडी में वो सिलेंडर आपको ले आना।